आज़ुबल बसमीम अलैक् रबरकू दोस्तों उम्मीद है आप खैरियत से होंगे दोस्तों इस वीडियो में आसफान में मौजूद बिर तफिला के बारे में मालूम हासिल करेंगे आसफान मक्का मुकरमा और मदीना मनौरा के दरमियान एक मशहूर शहर है मक्का मुकरमा से तकरीबन 100 किलोमीटर के फासले पर है और यह मीठे चश्मों की जगह है असफान का जिक्र बकसरत हदीस में है आप सल्लल्लाहु सल्ह वसल्लम इस मुकाम से मतद्द बार गुज़रे यहाँ एक तारीखी कुआँ है जो बिर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि सल्लास के नाम से मशहूर है फतह मक्का के मौका पर असफान में से आप सल्लल्लाहु अलैहि सल्ह वसम्म का गुज़र हुआ तो यहाँ के एक कुएं में अपना लवाब मुबारक डाला पहले इस कुएँ का पानी बहुत कम और पीने के काबिल ना था लवाबी मुबारक की बरकत से पानी मीठा हो गया और पानी में ऐसी बरकत हुई कि चौदह सौ साल से ज़्यादा अर्था गुजर गया कि इसका पानी अभी भी जारी है लोग इस कुएँ पर आते हैं और यहाँ से पानी ले जाते हैं वजू करते हैं और पानी पीते हैं इस कुएँ को बीर तफला यानी लवाब वाला कुआँ कहते हैं आम लोग इस कबीर रसूल सल्हस से याद करते हैं जब जायरीन अजफान इस कुएँ पर आते हैं तो यहाँ से अपने दोस्तों के लिए बतौर तोहफा पानी ले जाते हैं इस कुएँ के करीब और भी बहुत से कदीम कुएँ हैं मगर सब खुश्क और खंडराट की शक्ल में हैं कूमत ने निशानात लगा कर इसे आसार कदीमा की हैसियत दे रखी है और दूसरी रवायत में है कि सुलह सुलदेबिया के बाद आप सल्लल्लाहु सल्ह वसल्लम जब मदीना को रवाना हुए तो वाद फ़ातिमा से होते हुए असमान पहुँचे जहाँ सहाबा कराम अलिमर रजवान को भूख का एहसास होने लगा तो कुछ हजरा ने कहा कि ऊंट जबा कर लिए जाए तो हजरत फारूक रबी ने कहा यार ऐसा न कीजिए कल किसी जंग में हमें भूखे पेट और पैदल लड़ना पड़े तो क्या होगा आप सल्ला की राय हो तो सबसे कहें कि जिस किसी के पास जो कुछ है सब ले आए फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि आपलम बरकत की दुआ करें चुनाचे ऐसा ही किया गया जो थोड़ा बहुत खाना था सब जमा किया गया आप सल्लल्लाहु अलैहि की बरकत से वो खाना चौदह सौ सहाबा को पूरा भी हो गया और बच भी गया सहबा कराम नही रजवान ने खाने से अपने अपने बर्तन भर लिए तो दोस्तों उम्मीद है कि इस वीडियो में बीर तफला और मुकाम उ की मालूमात आपको काफ़ी पसंद आई होंगी